हेलो दोस्तों, हमने आज हमारा पहला व्लॉग शूट हो रहा है और हमने यहाँ पर टायर मंगाए हैं ऑर्डर पे। ये जयंत भाई है, इन्होंने ऑर्डर लगवाया था। इनकी पहुँच बहुत दूर दूर तक है। और ये भाई सूरज बालियान, इनकी पहुँच भी दूर तक है। और इनकी जयंत चौधरी के साथ उठ बैठ है और इनकी संजीव मलिक के साथ उठ बैठ है। वो बालियान है, गलती सॉरी हो गया, सॉरी सॉरी। और यहाँ पे देखिए हमारा टेर आ चुका है। तो भाई दोस्तों, टायर आ गया अपने टी BKT TFTS मार्का है जी, फरवरी 26 का था। 26। ओ सूरज, इसकी बराबर में वो लगाइए पुराना टायर। मेरे लाइट वाला आराम से कभी रिएक्शन के चक्कर में रिएक्शन करवा दें। ठोकर रिएक्शन देते थे।